खेत तबाह हो गए और किसान परेशान। 300 किसान दरिया के किनारे बैठे अपनी फसलों को तबाह होता देख रहे थे। भारत की मकारी इस साल भी बाज ना आई। दरियाए रावी में भारत के छोड़े गए पानी की वजह से ज़िला नारोवाल में सैलाब की सूरत-ए-हाल। शकरगढ़ के गांव जलाला में चावल की सैकड़ों एकड़ पर महीत फसल के सैलाबी रेले की नज़र होगी। नाजरीन, इस बार भी भारत की मकारी बाज ना आई। अल्लाह अकबर। आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि इस साल भी पाकिस्तान तबाही का शिकार बन रहा है।